अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। ये देखें जी, मैं इस टाइम रावी ब्रिज पे खड़ा हूँ शादरा के। ये वो जगह है जहाँ पर आज से 3-4 दिन पहले पानी ही पानी था, लेकिन अब ये देखें सारी ज़मीन नज़र आ रही है। ये आगे बारादरी है, बारादरी का एरिया भी देखें, उसकी भी ज़मीन नज़र आना शुरू हो गई हुई है। ये देखें, जो लोग कह रहे थे कि भारत ने दोबारा 8 लाख क्यूसी का रेला छोड़ा है, उन लोगों को मैं बताता चलूँ कि उसका इफ़ेक्ट रावी पे बिल्कुल नहीं आया। रावी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सेफ़ है, किसी किस्म के ख़तरे की कोई बात नहीं है। शादरा के लोगों के लिए बड़ी गुड न्यूज़ है। अल्लाह ताला पूरे मुल्क पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ो मान में रखे, आमीन सुमामीन। लिहाजा डरने वाली कोई बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। रावी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सेफ़ है। ये देखें, ज़मीन तक नज़र आ रही है। ये वो जगह है जहाँ पर आज से कुछ दिन पहले पानी ही पानी था। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे, आमीन।